नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे जिसका नाम है HP एस्पिरेंट्स जोन। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले 26 जुलाई से 31 जुलाई तक जितने भी टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट किए गए हैं उन सभी के PDF लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। आप वहां पे जाके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए, आज है 31 जुलाई और आपको पता ही होगा ऑलमोस्ट 5400 कैंडिडेट्स के टाइपिंग टेस्ट हो चुके हैं। तो जितने भी रिस्पॉन्सेज कैंडिडेट्स की तरफ से आए हैं, चाहे वो मेरे यूट्यूब चैनल पे हो, चाहे हमारे टाइपिंग टेस्ट ग्रुप में हो, या अदर जो मैंने ग्रुप ज्वाइन किए हैं उसमें जितने भी रिस्पॉन्सेज आए हैं कैंडिडेट्स के, वो सभी मैंने यहाँ पे डिस्कस किए हैं। तो मैं एक एक करके बताता हूँ कि आप जो इस हफ्ते जो टाइपिंग टेस्ट रहा है उसका एनालिसिस क्या रहा है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं जो सिंबल्स और स्पेशल कैरेक्टर्स हर टाइपिंग टेस्ट के पेपर में देखा गया है। एक तो सबसे पहले बात की जाए तो एम्परसेंट साइन बहुत बार यूज़ हुआ है। हाइफन का यूज़ बहुत ज़्यादा बार किया गया है। कॉलन और सेमी कॉलन का यूज़ भी बहुत बार किया गया है। इसके अलावा जो भी सिंबल्स है बहुत रेयर यूज़ किए गए हैं, लेकिन देखा गया है कि मैक्सिमम जो सिंबल्स और स्पेशल कैरेक्टर्स यूज़ किए गए वो यही किए गए हैं। अच्छा, बात करते हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स की जो कमेंट बॉक्स में क्वेरीज आई थी कि अगर लाइन स्किप अगर हमने करी है तो क्या डिस्क्वालिफिकेशन माना जाएगा। तो बहुत सारे मेरे दोस्त ऐसे हैं जो 2000 स्ट्रोक्स टाइप करने के बावजूद भी लाइन स्किप करके आए हैं। तो उनके मन में ये भी डाउट होगा कि हमने इतने ज़्यादा स्ट्रोक्स टाइप किए हैं और उसके बाद और हमने लाइन स्किप कर दिया है, तो क्या हमें डिस्क्वालीफाई माना जाएगा। अच्छा, और ये एक चीज़ मैंने देखी है कि बहुत सारे मेरे कैंडिडेट्स जिन्होंने कमेंट किए थे, बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने 1600 टू 1650 स्ट्रोक्स इम्प्रेस किए हैं और उनकी जो नेट स्पीड आ रही है वो 27 से 29 वर्ड पर मिनट आ रही है। तो देखिए, कारण यहाँ पे क्या रहा है कि जो उन्होंने एरर वहाँ पे किए हैं वो ज़्यादा किए हैं, जिसके वजह से उनकी जो स्पीड है वो 30 वर्ड पर मिनट से भी कम आ रही है। तो जितने भी मेरे दोस्त जो टाइपिंग टेस्ट देने जाने वाले हैं उन सभी से मैं ये कहना चाहूँगा, अगर आप इस रेंज में स्ट्रोक्स इम्प्रेस करके आएंगे तो ध्यान रखें, आप जो मिस्टेक्स है वो कम से कम कीजिए ताकि आपकी जो नेट स्पीड है वो 30 वर्ड पर मिनट से अबव ही आए। बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी थे जिन्होंने कमेंट किए थे, उनकी जो नेट स्पीड आ रही थी वो 29 से 30 वर्ड पर मिनट की रेंज में आ रही थी। देखो, बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी थे जिन्होंने ये कमेंट किया था कि भाई हम मेरी स्पीड 29.6 29.7 आ रही है, तो क्या एच पी ट्रिपल एस बी इसे 30 वर्ड पर मिनट एज्यूम करेगा, या मैं क्वालिफाइड हूँ या मैं डिसक्वालीफाई हुआ। ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो मैं आपको ये बता दूँ, ये सब कुछ डिपेंड करने वाला है एच पी ट्रिपल एस बी पे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो एच पी ट्रिपल एस बी वालों ने डिस्क्लोज नहीं की है। ये सब डिपेंड करने वाला है कंपटीशन पे कि कंपटीशन लेवल क्या है, कितने मार्क्स पे कितने ज़्यादा कैंडिडेट्स हैं। तो वो सब कुछ डिपेंड करने वाला है एच पी ट्रिपल एस बी पे कि क्या वो डिसीज़न लेने वाला है इन केसेस पे। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे भी थे जो 1200 से 1500 स्ट्रोक्स इम्प्रेस करके आए थे और उनकी जो एक्यूरेसी थी वो 100% थी। तो उन्होंने ये क्वेश्चन भी पूछा था कि भाई हमने 1200 या 1300 स्ट्रोक्स इम्प्रेस किए हैं और जो हमारा एक्यूरेसी लेवल है वो 100% है, क्या हमें क्वालिफाइड माना जाएगा। तो देखिए, 1500 तो आपको पता ही होगा मिनिमम स्ट्रोक्स इम्प्रेस करने होते हैं, या 1500 से ज़्यादा स्ट्रोक्स इम्प्रेस करने होते हैं तभी आप क्वालिफाइड माने जाएंगे, बशर्ते कि आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो 30 वर्ड पर मिनट से ज़्यादा आ रही हो। अच्छा, बहुत सारे दोस्त मेरे ऐसे भी थे जिन्होंने 2000 स्ट्रोक्स इम्प्रेस किए थे और इससे ज़्यादा भी बहुत सारे थे। ये वो वाले कैंडिडेट्स हैं जिन्हें ये कंफर्म है कि जो हमारा जो क्वालिफिकेशन जो हमारा क्वालिफाई करने का जो चांसेस है वो मैक्सिमम है। तो ये वाले वही रेंज वाले हो गए जिनके मार्क्स है वो 50 के अराउंड या 50 से अबव बन रहे होंगे, या मेरे दोस्त वो भी हो सकते हैं जिन्होंने टाइपिंग प्रैक्टिस काफ़ी टाइम पहले से शुरू कर रखी है। तो ये वाले कैंडिडेट्स भी काफ़ी थे। बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे कह रहे थे कि भाई
मैक्सिमम कैंडिडेट्स टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस महीने जो भी मेरे दोस्त टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं, तो बहुत सारे कैंडिडेट्स टाइपिंग टेस्ट नहीं क्लियर करने वाले हैं। मैंने आपको रीज़न पिछली वीडियोस में भी बताया था कि भाई एक तो रिज़ल्ट का पहले आना, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिन्होंने जो टाइपिंग टेस्ट की तैयारी है वो बहुत लेट स्टार्ट की थी, तो उसके वजह से उनके डिस्क्वालीफाई होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो गए थे। क्योंकि विद इन 1 मंथ आपका जो टाइपिंग स्पीड है और एक्यूरेसी है उतना नहीं बन पाता, उतना कॉन्फिडेंस नहीं बन पाता। तो तभी मैंने प्रेडिक्ट किया था कि इस महीने जो मेरे दोस्त टाइपिंग टेस्ट देने वाले हैं उनकी जो टाइपिंग स्पीड है वो इतने जल्दी 30 वर्ड पर मिनट नहीं होने वाली है, तो उनके जो डिस्क्वालीफाई होने के चांसेस है वो मैक्सिमम। तो मैं ये प्रेडिक्ट करूंगा कि इस मंथ जो आपके जैसे 5400 कैंडिडेट्स टाइपिंग टेस्ट दे के आए, तो इसमें मैं कहता हूँ कि 60% ऐसे होंगे जो ये वाला टेस्ट क्वालिफाई करके आए हैं। देखो इसके बाद जो मैं बात करूँगा, अगर मैं बात करूँ 10th अगस्त के बाद जो भी मेरे दोस्त हैं उनको जो टाइम मिला है वो बहुत ज़्यादा मिला है, तो वहाँ पे चांसेस बहुत ज़्यादा रहने वाले हैं। बहुत सारे कैंडिडेट्स वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करने वाले हैं। तो ये चीज़ें मैं पिछली वीडियोस में भी डिस्कस कर चुका हूँ कि इस महीने क्यों जो मेरे दोस्त हैं वो कम टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करेंगे। देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि एचपी ट्रिपल से बहुत सी चीज़ें डिस्क्लोज नहीं की है, जैसे लाइन स्किप करने पर क्या डिस्क्वालीफाई किया जाएगा, या बैक टू बैक कितने वर्ड्स अगर स्किप किए जाए तो उसके बाद डिस्क्वालीफाई माना जाएगा, या अगर लाइन स्किप करने पर डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा तो अगर लाइन स्किप करी है तो उस पर पेनल्टी कितनी लगेगी। तो मैंने आपको बताया कि ये सब डिपेंड करेगा कंपटीशन पे और एचपी ट्रिपल एस बी में। देखिए ये जो मैंने एनालाइज किया है, बहुत सारे मेरे दोस्त ऐसे थे जिन्होंने जो टाइपिंग टेस्ट अटेम्प्ट करके आए थे, उन्होंने ये भी बताया था कि हमने 1800 1900 स्ट्रोक्स इम्प्रेस करके आए हैं, हमने लाइन स्किप की और हमें एग्ज़ाम से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे भी थे जिन्होंने इससे पहले जो भी एच पी ट्रिपल एस बी एग्ज़ाम कंडक्ट करा था जिसमें टाइपिंग टेस्ट कंपलसरी होता था, तो ये कुछ कैंडिडेट्स ऐसे भी थे जिन्होंने कहा है कि हमें डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया और हमने भी लाइन स्किप की थी, लेकिन हमें फाइनल जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आया था उसमें क्वालिफाइड दिखाया गया था। तो तभी मैं आपको बता रहा हूँ कि ये चीज़ एच पी ट्रिपल एस भी डिस्क्लोज नहीं करता, सब कुछ डिपेंड करने वाला है कंपटीशन पे। तो देखिए कंपटीशन सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, देखो जितने भी मेरे दोस्त हैं सभी को पता होगा कि सारा का सारा कंपटीशन 35 से 45 मार्क्स के बीच में है। यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं, 70 टू 80% मैं कह सकता हूँ, 70 टू 80% कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके मार्क्स फॉल कर रहे हैं विदाउट डॉक्यूमेंटेशन की मैं बात कर रहा हूँ। 35 से 45 की रेंज में है, तो कंपटीशन यहाँ पे ज़्यादा होने वाला है। तो मैं आपको बताऊँ कि बहुत सारे हंड्रेड्स ऑफ कैंडिडेट्स 0.5 के डिफरेंस में होने वाले हैं। तो देखिए कंपटीशन बहुत ही कड़ा है। तो जितने मैंने आपको पीछे रूल्स बताए थे कि डिस्क्वालिफिकेशन के, लाइन स्किप करने की, ये सारा का सारा अब एच पी ट्रिपल एस बी वालों पर डिपेंड करने वाला है। देखिए और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि बहुत सारे कैंडिडेट्स ने आरटीआई भी यहाँ पे दायर की है, उसका जो रिस्पॉन्सेज आएंगे तो मैं वो चीज़ भी आपके सामने यहाँ पे शेयर करूँगा। देखिए जिन्होंने लाइन स्किप करी है उनको मैं डिस्करेज नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूँ कि जो जिन्होंने बहुत मेहनत की है उनसे अगर लाइन स्किप हो गई है तो एच पी ट्रिपल एस बी वालों से मैं ये एक्सपेक्ट करूँगा कि मतलब इस केस में थोड़ा सा लीनियंट चले। बाकी मैंने आपको बताया कि उन पे ही सब कुछ डिपेंड करने वाला है कि वो कौन सा रूल यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं। तो देखिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर है इंटरनेट पे जो एसएससी के तर्ज पे चलता है, या स्टेट कमीशन जो है जो भी ये वाले एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है जिसमें टाइपिंग टेस्ट कंपलसरी माना जाता है, तो उसके तर्ज पे इंटरनेट पे बहुत सारे सॉफ्टवेयर अवेलेबल है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ, एक सॉफ्टवेयर है जिसमें मैंने टाइप किया है। अगर एच पी ट्रिपल एस भी ऐसे वाला सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहा होगा तो इस केस में देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया है। देखो 48 वर्ड पर मिनट से मैंने यहाँ पे टाइप किया है, लेकिन जो मेरी नेट स्पीड आ रही है वो 0 वर्ड पर मिनट है, मतलब मैं यहाँ पे डिसक्वालीफाइड माना जाऊँगा। मैंने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे एक लाइन स्किप कर दी है इस
इस लाइन के बाद जो मैंने यहाँ पे लाइन स्किप कर दी है, तो उसके बाद यहाँ पे पूरा रेड दिखा दिया है। तो देखिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर इसी तर्ज पे चलते हैं, तो मैंने आपको बताया कि सब कुछ इस पे ही डिपेंड करने वाला है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो सीरीज़ पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।